दोस्तों इन सब ट्रकों में से कौन से ट्रक में पुष्पा चंदन की लकड़ी लेने जा रहा है, चलिए देखते हैं। यही वो ट्रक, लेकिन इसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। देखा दोस्तों, यही था ना वो ट्रक।